अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब आज 4 बकरा की माशाल्लाह लाट लेंदी। बड़े दोस्त फरमाइश करते पैन के फौजी भाई 2023 की कुर्बानी तो जनाब लगन वाले बकरे लियो और ब्रीडिंग क्वालिटी वाले बकरे लियो। तो वीडियो नारवा बिरा दोनों अच्छी तरह डिटेल देवांगे। माशाल्लाह पहले नंबर पर आगे ने बकरा माशाल्लाह प्योर नागरा बीतल माशाल्लाह पठोरा ही ने बिल्कुल चमकदार पशम दे विच और वेल ही चेक कर सकते हैं। चंगी लंबी वेल, उम्र जनाब सिर्फ 4 तो 5 महीने। तो जनाब रेट ही इंशाल्लाह बिल्कुल जायज़ और मकूल राइट हो सी। तो माशाल्लाह वाइट अख दे विच इन्हें चिपटे सिंह दोवें को बिल्कुल तीरली कर सीधी ते पैर बिरा बने क्योंकि तुहानूं वीडियो बना के चेक करवानी होंदी है। इहदे नाल दा बिरा एक होर दसीए रेट दस दे भी अगर इहदे नाल दा मंडी या किसी अयाली कोल पुछो कम अज़ कम 35,000 30,000 तो घट नहीं मिलना, लेकिन साडा बिल्कुल जायज़ मकूल राइट हो सी। तो लो बिरा टोर फिर के भी खाया। लो बिरा हुसन और खूबसूरती की इंतहा हो गई ने माशाल्लाह। प्योर नागरा बीतल और ब्लैक बीतल अमृतसरी माशाल्लाह पठोरा आ गया ने खूबसूरत माशाल्लाह। पैर बने फिर भी वेखो माशाल्लाह कितने एक्टिव और तेज इन पे। तो जनाब सके भाई ने उम्र 6 तो 7 महीने 6 महीने कन्फर्म समझनी है। तो माशाल्लाह यह क्वालिटी और नस्ल होंगी बिरा जी ब्लैक बीतल अमृतसरी पंजाब की सब तो महंगी तरीन ब्रीड शामिल है। और ये जनाब हाइट कद भी चंगा कर देन और माशाल्लाह वजन दे विच भी नंबर 1 उधर भी वजन वाले बकरे बनते हैं। दोने वाइट अख दे विच इन्हें कन्ना दे लापर भी बिरा चेक कर सकते हैं। चंगे लंबे कन ते फोटवे नालों दे विच जेड़ी बकरी नूं बिरा क्रॉस कर सी चंगा हवाना चड्डा बनी सी भी चंगे दुध वाली बकरी बन सी। यह क्वालिटी होंदी है ते खूबसूरत चीज़ ने माशाल्लाह अपने पंजाब की सब तो महंगी तरीन ब्रीड है माशाल्लाह। यह शुमार होंदे हैं माशाल्लाह जानवर ते माशाल्लाह एक्टिव ते और तेज इतने ज़्यादा तुसीं खुद भी चेक कर सकते हैं। हालांकि ये नाल दी अलहदा तुसीं जोड़ी मंडी पुछो कम अज़ कम तुहानूं 65-70 हज़ार रुपए तो घट नहीं मिलती। अपना बिल्कुल जायज़ और मकूल रेट है। अगर कोई चारे पठोरे लई सी सिर्फ 25-25 हज़ार रुपया रेट करते पे भी नहीं कि फिक्स से बाटा रेट है। फिर भी प्यार मोहब्बत कर ली सा। लो जनाब खूबसूरती इंतहा हो गई है माशाल्लाह। ब्लैक मक्खी चीनी हासिल पूरी मझ नस्ल का माशाल्लाह पठोरा ही ने। और ए माशाल्लाह क्वालिटी जी 150 kg 100 kg तक वजन कर जाते हैं। उम्र 4 तो 5 महीने, कोई गलत बयानी नहीं करनी। और रेट वेखो बिल्कुल जायज़ मकूल मिल रही है। अगर कोई चारे पठोरे लई सी तो 25-25 हज़ार रुपये रेट है तो फिर भी प्यार मुहब्बत हो जासी। अगर कोई 1-2 लई सी ओदा रेट अलग होना है। तो यह नहीं समझना कि 25 हज़ार रुपया रेट लाए तो फिक्स हो सी बाटा रेट हो सी नहीं बिरा। फिर भी प्यार मोहब्बत कर ली सै तो खूबसूरती और हुसन चेक करो माशाल्लाह। चंगी लंबी वेल दोवें को बिल्कुल तीरली।